ਹਾਂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਅੱਜ ਦਾ ਆਪਣਾ ਟੌਪਿਕ ਹੈ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇਕੁਏਸ਼ਨ। ਫਸਟਲੀ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਲੀਨੀਅਰ ਆਰਡਰ ਦੀ ਵਨ ਆਰਡਰ ਦੀ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕੇ, ਕਿਸੇ ਅਨਦਰ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ 'ਚ ਜੇ ਰਾਈਟ ਆਊਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਨੂੰ ਐਮ ਡੀ ਐਕਸ ਪਲੱਸ ਐਮ ਡੀ ਵਾਈ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਜੇ ਕਿਸੇ ਅਨਦਰ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ 'ਚ ਰਾਈਟ ਆਊਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਆ ਕੀ ਹੈ ਡੀ ਯੂ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਆਫ ਯੂ, ਵੇਅਰ ਯੂ ਇਜ਼ ਫੰਕਸ਼ਨ ਆਫ ਐਕਸ ਐਂਡ ਵਾਈ, ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਅਤੇ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਵੇਰੀਏਬਲ ਦਾ ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੋਏਗਾ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਰਾਈਟ ਆਊਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਇਸ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਬੋਲਾਂਗੇ, ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇਕੁਏਸ਼ਨ। ਇਨ ਅਦਰ ਵਰਡਸ ਵੀ ਕੈਨ ਸੇ ਦੈਟ ਦਾ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਇਫ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਕੈਨ ਬੀ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸਡ ਇਨ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਆਫ ਫੰਕਸ਼ਨ ਐਂਡ ਫੰਕਸ਼ਨ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਈਟ ਆਊਟ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਐਕਸ ਸਕੇਅਰ ਡੀ ਵਾਈ ਅਤੇ ਟੂ ਐਕਸ ਵਾਈ ਡੀ ਐਕਸ, ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਰਾਈਟ ਆਊਟ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋ ਕਿ ਪਹਿਲਾ ਫੰਕਸ਼ਨ ਐਕਸ ਸਕੇਅਰ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਦੂਸਰਾ ਫੰਕਸ਼ਨ ਕੀ ਆ ਵਾਈ। ਜੇ ਐਕਸ ਸਕੇਅਰ ਦਾ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਕਰਾਂਗੇ ਕੀ ਆਊਗਾ, ਟੂ ਐਕਸ ਇੰਟੂ ਡੀ ਐਕਸ, ਕਿਉਂਕਿ ਵਾਈ ਦਾ ਕੋਂਸਟੈਂਟ ਆ ਅਤੇ ਕੋਂਸਟੈਂਟ ਸੋਰੀ ਸੈਕਿੰਡ ਫੰਕਸ਼ਨ ਆ। ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਐਕਸ ਸਕੇਅਰ ਸੇਮ ਵਾਈ ਦਾ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਕਰਾਂਗੇ ਕੀ ਆ ਜਾਏਗਾ ਡੀ ਵਾਈ, ਤਾਂ ਇਹ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਆਫ ਐਕਸ ਸਕੇਅਰ ਇੰਟੂ ਵਾਈ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਇਹ ਬਣ ਗਈ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇਕੁਏਸ਼ਨ। ਆ ਫਿਰ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨੈਕਸਟ ਲੈਕਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੁੰਦਾ ਨੈਕਸਟ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸ਼ਾਰਟ ਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈਡੀਆ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਨੋਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਨੋਟਸ ਦੇ ਲਈ ਕਿ ਵੈਨ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਸ਼ੋਅ ਦੈਟ ਗਿਵਨ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਔਰ ਨਾਟ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਚੈੱਕ ਕਰਨੀ ਆ, ਐਗਜ਼ਾਮਿਨ ਕਰਨੀ ਆ ਜਾਂ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨੀ ਆ। ਸੋ ਗਿਵਨ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਸ ਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਈਟ ਆਊਟ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਕੈਪੀਟਲ ਐਮ ਹੋਏਗਾ ਡੀ ਐਚ ਦਾ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਪਲੱਸ ਕੈਪੀਟਲ ਐਮ ਹੋਏਗਾ ਡੀ ਵਾਈ ਦਾ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਪਤਾ ਕਰਨੇ, ਐਮ ਦਾ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ ਵਾਈ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਕਰਨਾ, ਐਨ ਦਾ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ ਐਕਸ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਕਰਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਦੋ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨਵੇਂ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਮੰਨ ਲਓ ਇਹਦੇ ਸ਼ਾਇਦ ਪੇਜ ਦੇ ਐਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਜ ਰਾਈਟ ਆਊਟ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਐਮ ਦਾ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ ਵਾਈ ਕਰਨਾ, ਐਨ ਦਾ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ, ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਟੋਟਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਐਕਸ ਸਕੇਅਰ ਇੰਟੂ ਵਾਈ ਦਾ, ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਕਰੋ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ ਐਕਸ, ਮੰਨ ਲਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਹੈ ਟੋਟਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ, ਟੋਟਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਜਾਂ ਜਸਟ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਪਲੱਸ ਟੂ ਤੋਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਰਹੇ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਬੋਲਾਂਗੇ ਐਕਸਟਰਾ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਕਹਿੰਦਾ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾ ਫੰਕਸ਼ਨ ਆ ਬਾਅਦ ਦੂਸਰਾ ਫੰਕਸ਼ਨ ਆ, ਇਹ ਕੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਐਕਸ ਸਕੇਅਰ ਦਾ ਟੂ ਐਕਸ, ਇੱਥੇ ਫਿਲਹਾਲ ਵਾਈ ਸੇਮ ਆ ਪਲੱਸ ਐਕਸ ਸਕੇਅਰ ਸੇਮ ਆ, ਵਾਈ ਦਾ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਕਰੋਗੇ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋਗੇ ਜੀ ਡੀ ਐਕਸ ਡੀ ਵਾਈ ਬਾਈ ਡੀ ਐਕਸ। ਜੇ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਕਿ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਕਰੋ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ ਐਕਸ, ਐਕਸ ਸਕੇਅਰ ਇੰਟੂ ਵਾਈ ਦਾ ਪਾਰਸ਼ਲ, ਪਾਰਸ਼ਲ ਪਾਰਸ਼ੈਲਿਟੀ ਕਰਨਾ, ਭੇਦਭਾਵ ਕਰਨਾ, ਇਹਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਸਿਰਫ ਐਕਸ ਨੂੰ ਵੇਰੀਏਬਲ ਸਮਝ ਸੋਚਾਂਗਾ, ਵਾਈ ਨੂੰ ਨਹੀਂ, ਵਾਈ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਐਜ਼ ਏ ਕੋਂਸਟੈਂਟ ਸਮਝਾਂਗੇ। ਜਿਵੇਂ ਸੈਵਨ ਐਕਸ ਦਾ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਤੁਸੀਂ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ ਐਕਸ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਸੈਵਨ, ਕਿ ਐਕਸ ਦਾ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਵੰਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਸੈਵਨ ਸੇਮ ਹੈ ਗਿਆ। ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹ ਵੀ ਵੇਰੀਏਬਲ ਆ, ਇਹ ਵੀ ਵੇਰੀਏਬਲ ਆ, ਦੋ ਵੇਰੀਏਬਲ ਨੇ, ਪਰ ਮੈਂ ਇਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਪਾਰਸ਼ੈਲਿਟੀ ਕਰਾਂਗਾ, ਭੇਦਭਾਵ ਕਰਾਂਗਾ ਵੀ ਇਹਦਾ ਕੋਂਸਟੈਂਟ ਹੈ। ਸੋ ਐਕਸ ਸਕੇਅਰ ਦਾ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਕੀ ਹੋਊਗਾ, ਟੂ ਐਕਸ ਨਾਲ ਵਾਈ ਸੇਮ ਕਰੇਗੀ ਬਸ, ਕਿਉਂਕਿ ਵਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਕੋਂਸਟੈਂਟ ਸਮਝ ਰਿਹਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਐਕਸ ਸਕੇਅਰ ਦਾ ਕੀ ਆ ਗਿਆ, ਟੂ ਐਕਸ, ਵਾਈ ਜਸਟ ਨਾਲ ਸੇਮ ਹੈ। ਜੇ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਕਿ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਕਰੋ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ ਵਾਈ ਐਕਸ ਸਕੇਅਰ ਇੰਟੂ ਵਾਈ ਦਾ, ਫਿਰ ਐਕਸ ਸਕੇਅਰ ਸੇਮ ਰਹੇਗਾ, ਵਾਈ ਦਾ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਕੀ ਹੋਊਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਹੈ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ, ਪਾਰਸ਼ੈਲਿਟੀ ਕਰ ਰਹੇ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ, ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਹਿ ਦਈਏ ਕਿ ਹੈ ਉਹ ਵੇਰੀਏਬਲ ਬਟ ਉਹਨੂੰ ਫਿਲਹਾਲ ਕੋਂਸਟੈਂਟ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਕਸਟ ਨੋਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਸ਼ੋ ਕਰਨਾ ਕਿ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਹੈ ਜਾਂ ਨਾ, ਤਾਂ ਨੋਟ ਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਕਿ ਐਮ ਅਤੇ ਐਨ ਪਤਾ ਕਰੋ, ਐਮ ਦਾ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ ਵਾਈ ਕਰ ਦਿਓ, ਐਨ ਦਾ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ ਐਕਸ ਕਰ ਦਿਓ, ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਸ਼ੋ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਜੇ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਬਰਾਬਰ ਆ ਗਏ।
उस तो बाद नैक्सट गल की है कि हूँ अपने डिफरेंशियल इक्वेशन एक्सैप्ट कर दिया हूँ अपने सल्यूशन पता करना सल्यूशन किमें पता करिए सल्यूशन किस तरीके लिखा एम तो एंड तो पहले ही फाइंड आउट कर चुके हूँ तुम इंटैगरल करना इतने एम राइट आउट करो एम कैपिटल एम जिहड़ा डी एच का कोफिशिएंट सी समझ लग रहा आवाज़ आ रही सर विद रिस्पैक्ट टू एक्स इंटैगरल कर विद रिस्पैक्ट टू एक्स इंटैगरल कर एम मान लो एक्स स्केयर है थोड़ा तो वह विद रिस्पैक्ट टू एक्स इंटैगरल की होगा एक्स क्यूब बाय थ्री जे मान लो एक्स स्केयर वाई हूँ जो मान लो इतने एक्स स्केयर वाई है तो मेरा एक्स के विद रिस्पैक्ट टू इंटैगरल की होगा एक्स क्यूब बाय थ्री इंटू वाई बस वाई तो मैं कॉन्सटेंट समझिया हुआ क्योंकि इतने डिफरेंशियल ऑपरेटर की है डी एक्स का इन्हें एक्स का ही डेरीवेटिव करना एक्स का इंटैगरल एक गल सोल्यूशन कि प्लस दूजा जो इंटैगरल है विद रिस्पैक्ट टू वाई इंटैगरल करूंगा जिमें मान लो ये इदा हो एक्स स्केयर इंटू वाई का विद रिस्पैक्ट टू वाई इंटैगरल करना तो यह एक्स स्केयर कॉन्सटेंट ही कहेगा वाई का इंटैगरल क्योंकि वाई स्केयर बाई टू प्लस सी टू कॉन्सटेंट वाई का इंटैगरल क्या होगा वाई स्केयर बाई टू ठीक है जी पर इतने तो होल एम लिख देना पूरे का पूरा एम जरा डी एक्स का होगा इतने एन दे सिर्फ वो पार्ट्स वो सुमंट्स वो टर्म लेनिया ने जिन्हों के एक्स इनवॉल्व ना हो मैं दोबारा रिपीट कर रहा एन दे सिर्फ वो पार्ट्स लेने सुमंट्स जिमें लिखा हूँ एक्स स्केयर प्लस वाई क्यूब तो एक पार्ट हैगा एक्स स्केयर एक पार्ट हैगा वाई क्यूब इन्हों आप मैथमैटिक्स की फॉर्म के सुमंट्स कहने एस यू डबल एम ए एन डी एस सुमंट्स पार्ट फैक्टर नहीं बोलना फैक्टर प्रोडक्ट वाले होंगे एडिटिव सबट्रैक्शन वाले मैंबर आप कहने सिर्फ वो पार्ट्स लेने जिन्ह च एक्स नहीं जे सारे च एक्स है तो कोई भी नहीं लेना जीरो लिख दो जे मान लो इदा कि एक्स स्केयर ओवर वाई है एक्स स्केयर ओवर वाई ये नहीं कहना एक्स स्केयर छड़ दो गल ओवर वाई लो नहीं नहीं वो उपर पहला पार्शल फ्रैक्शन वगैरह लगा के उन्होंने अलग अलग टर्म्स के एक ना आँधी सारा सारिया विंडोज अच्छे तरीके बंद कर दे उधरों बहरों आवाज़ा बहुत आ रही समझ लग रहा जी यदि मैक्सीम प्रैक्टिस कर लेंगे इस चैप्टर की 10 मिनट के आप सारा चैप्टर फिनिश कर जा रहे हैं पहला कैपिटल एम पता कर लो डी एच का कोएफिशिएंट मैं दोबारा रिवाइज कर रहा उस तो बाद कैपिटल एन पता कर लो डी वाई का कोएफिशिएंट एम का पार्शियल डेरिवेटिव कर दो विद रिस्पैक्ट टू वाई एन का पार्शियल डेरिवेटिव कर दो विद रिस्पैक्ट टू एक्स जे दोनों डेरिवेटिव बराबर आ गए यस डिफरेंशियल इक्वेशन एग्जैक्ट है ये लिखो उस तो बाद सोल्यूशन किमें लिखना पूरे के पूरे एम का विद रिस्पैक्ट टू एक्स इंटैगरल कर लो भावें जो वाई है ना है कोई प्रॉब्लम नहीं देखना नहीं इधर एन के सिर्फ वो पार्ट्स लेने जिन्हों के एक्स इनवॉल्व नहीं है ओबियसली वाई दी टर्म होगी ठीक है यदि मैक्सीम प्रैक्टिस कर लो ज़्यादातर थोड़ी मिस्टेक इतनी होगी उस तो बाद गल आ जाती है इंटैग्रेटेशन फैक्टर की जिन्होंने आई एस में एग्रीमेंट करते हैं एक ही चीज़ है इंटैग्रेशन फैक्टर की है क्यों लोड़ पैंती है जदों डिफरेंशियल इक्वेशन एग्जैक्ट नहीं है कदों नहीं हैगी जो आपके पार्शियल डेरिवेटिव बराबर नहीं आ रहे एम का पार्शियल डेरिवेटिव वाई नाल एम का पार्शियल डेरिवेटिव एक्स नाल जदों ये इक्वल नहीं आ रहे तो डिफरेंशियल इक्वेशन एग्जैक्ट नहीं हैगी इसको एग्जैक्ट बनाना पे एग्जैक्ट किवें बनेगी किसी फैक्टर नाल मल्टीप्लाई करांगे फिर यह एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन बन जाएगी वो किहड़ा फैक्टर आ जिहड़ा इसनू एग्जैक्ट बनाउंदा है प्रोडक्ट होने तो बाद वही फैक्टर इंटैग्रेशन फैक्टर बोला जाएगा इस चैप्टर के अंदर पांच रूल है इंटीग्रेशन फैक्टर फाइंड आउट करने के लिए मैं दोबारा बता देता हूँ जब डिफरेंशियल इक्वेशन एग्जैक्ट नहीं है उसको एग्जैक्ट बनाने के लिए किसी फैक्टर की ज़रूरत है वो फैक्टर मल्टीप्लाई करने के बाद आफ्टर मल्टीप्लाई न्यू डिफरेंशियल इक्वेशन बिकम्स एग्जैक्ट वो इंटीग्रेशन फैक्टर किस तरीके पता करने हैं हाउ वी फाइंड इंटीग्रेशन फैक्टर दैट इज अवर टूडेज टॉपिक फाइव रूल्स आई एफ की है तुम मल्टीप्लाई मल्टीप्लाइंग फैक्टर लगना आई एफ तो उस तो बाद मल्टीप्लाई करने बाद डिफरेंशियल इक्वेशन एग्जैक्ट बन जाएगी फॉर एग्जाम्पल आ वाली इक्वेशन डिफरेंशियल इक्वेशन ये डी एक्स का क्वेश्चन मैं आप पता कर लिया जी आ सारा आ गया कैपिटल एम डी वाई का क्वेश्चन एक ही आ गया कैपिटल एम हूँ एन का डेरिवेटिव एक्स नाल कर देंगे यदा डेरिवेटिव एक्स नाल करेंगे माइनस वन होगा यदा डेरिवेटिव वाई नाल करेंगे क्योंकि कैपिटल एम लॉग एक्स का तो जीरो आ जाऊ क्योंकि पता वाई नाल पार्शियल डेरिवेटिव तो कॉन्सटेंट है वाई का गिव
एक वन आ रहा है एक माइनस वन आ रहा है तो दोनों बराबर नहीं है तो डिफरेंशियल इक्वेशन की है नॉट एग्जैक्ट है। उस तो बाद हूँ मान लो किसी रूल के अकॉर्डिंग कंप्यूट कर लिया इंटीग्रेशन फैक्टर की हो गया वन ओवर एक्स स्क्वायर ना मल्टीप्लाई कर रहे हैं इस डिफरेंशियल इक्वेशन देखो की बनेगा वन ओवर एक्स स्क्वायर ना मल्टीप्लाई होने के बाद की आ जाएगा वाई प्लस लॉग एक्स ओवर एक्स स्क्वायर इधर भी आ जाएगा एक्स ना कैंसिल होकर माइनस वन बाई एक्स आ जाएगा। तो हम जी डिफरेंशियल इक्वेशन ये न्यू एम पता लग चुके अपन न्यू एन पता लग चुके न्यू शब्द बोलना भावें तुम एम डैश या एन डैश कहो कैपिटल रूल ओवी बोलना ही है हूँ आप कैपिटल एम डैश का न्यू एम का विद रिस्पैक्ट टू एक्स पार्शियल वाई पार्शियल डेरिवेटिव करा यह वाई का डेरिवेटिव करेंगे ये है वाई प्लस लॉग एक्स चलो मैं अलग अलग जो कर ला ये की आजगा वन ओवर एक्स स्क्वायर एक्सस्क्वायर तो कॉन्सटेंट है अंदर बाहर जितने मर्जी लिख दो तो कॉन्सटेंट है ना सो वन ओवर एक्स स्क्वायर कॉन्सटेंट है इसका डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू वाई होगा लॉग एक्स का जीरो इसका आ गया वन तो ये क्या बनेगा वन ओवर वाई वन ओवर एक्स स्क्वायर एम का पार्शियल डेरिवेटिव कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स वाई सॉरी ये आ गया वन ओवर एक्स स्क्वायर उस बाद न्यू एन वी स्क्वायर माइनस वन ओवर एक्स स्क्वायर इधर डेरिवेटिव करोगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स वन ओवर एक्स का सॉरी वन ओवर एक्स है वन ओवर एक्स का क्या माइनस वन ओवर एक्स स्क्वायर एक पहला माइनस है एक और माइनस है प्लस होकर की बन गया वन ओवर एक्स स्क्वायर तो नवे एम का विद रिस्पेक्ट टू वाई पार्शियल डेरिवेटिव कर नवे एन का विद रिस्पेक्ट टू एक्स पार्शियल डेरिवेटिव कर दोनों इक्वल आ रहे हैं यस डिफरेंशियल इक्वेशन एग्जैक्ट बन चुकी है किहड़े फैक्टर ने बनाई है वन ओवर एक्स स्क्वायर तो यह बोलिया जाएगा इंटीग्रेशन फैक्टर हूँ रूल्स की ने इंटीग्रेशन फैक्टर पता करना पहला रूल यह है वैन डिफरेंशियल इक्वेशन इज नॉट एग्जैक्ट आप आई एफ पता करा जो डिफरेंशियल इक्वेशन एग्जैक्ट बना देगा पहला रूल की है जो डिफरेंशियल इक्वेशन एम डी एक्स प्लस एन डी एक्स होमोजीनियस था एक दिन मैंने बताया था यहाँ पे होमोजीनियस इक्वेशन क्या होती है क्या होती है ऊंची आवाज़ में सभी को आवाज़ आए पावर सबकी सेम होनी चाहिए सभी सुमंट्स में सुमंट्स में सबकी पावर सेम है या तो दो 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 ही चल रही है तीन तीन दिन चल रही है या एक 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 चल रही है जब होमोजीनियस है तो आई एफ का क्या फॉर्म क्या फॉर्मूला है वन ओवर एम डी एक्स प्लस एम डी वाई एम की है सॉरी एम डी एक्स बोलिए मैं एम इंटू एक्स प्लस एम इंटू ये पता कर लेना ये भावें एक्स दर्म च बचे भावें वाई दर्म च आए कुछ मर्जी आए ये पुरानी डिफरेंशियल इक्वेशन मल्टीप्लाई कर रहे हो वो एग्जैक्ट बन जाए ये पहला रूल है वाड़ा ना तो बस भी समस्या सॉल्व नहीं हुई चलो किसी तरह का मर्जी बचे इतना सॉल्व कर लेना आई एफ पता लग इस चैप्टर में मैं सिर्फ आई एफ पता करना सिखाना बाद चो पुराना टेक्निक ही है कि पुरानी डिफरेंशियल इक्वेशन मल्टीप्लाई करो नवा एम लगो नवा एन लगो नवे एम का विद रिस्पेक्ट टू वाई पार्शियल डेरिवेटिव करो न्यू एन का विद रिस्पेक्ट टू एक्स पार्शियल डेरिवेटिव ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰ ਦਿਓ ਉਹ ਸੋਰੀ ਦੋਨੇ ਬਰਾਬਰ ਆਣਗੇ ਫਿਰ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਕਿਵੇਂ ਲਿਖਣਾ ਉਹਦਾ ਰੂਲ ਪਹਿਲਾਂ ਦਾ ਹੀ ਆ ਨਵੇਂ ਐਮ ਦਾ ਪੂਰੇ ਦਾ ਇੰਟੈਗਰਲ ਕਰ ਦਿਓ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ ਐਕਸ ਨਿਊ ਐਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਿਰਫ ਉਹ ਸਮਾਂਡਸ ਲਓ ਉਹ ਪਾਰਟਸ ਲਓ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਐਕਸ ਇਨਵੋਲਵ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹਦਾ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ ਵਾਈ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਪਤਾ ਕਰਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੋ ਗਿਆ ਐਗਜੈਕਟ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸਿਰਫ ਐਗਜੈਕਟ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਆਈ ਐਫ ਨੰਬਰ ਦੇ ਪੰਜ ਰੂਲ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਸਮਝ ਲਾ ਗਿਆ ਓਕੇ ਜੇ ਕਿਸੇ ਸਵਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਆਈ ਐਫ ਦਾ ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ ਜਿਹੜਾ ਐਮ ਐਕਸ ਪਲੱਸ ਐਨ ਵਾਈ ਜੀਰੋ ਆ ਗਿਆ ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ 'ਚ ਜੀਰੋ ਬਣ ਗਿਆ ਫਿਰ ਤਾਂ ਆਈ ਐਫ ਪਤਾ ਹੀ ਲੱਗਣਾ ਆਈ ਐਫ ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਆਜੂਗਾ ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਨੂੰ ਪੁਰਾਣੀ ਕੁਸ਼ਚਨ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਆਜੂਗਾ ਫਿਰ ਪਹਿਲਾ ਰੂਲ ਫੇਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਸੈਕਿੰਡ ਰੂਲ ਆਊਗਾ ਸੈਕਿੰਡ ਰੂਲ ਕੀ ਆਏਗਾ ਕਿ ਹੁਣ रूल टू दे विच की करना तुसी जिहड़ी इक्वेशन आ एम डी एक्स प्लस एन डी वाई वाली उहदे विच तुसी इस तरीके नाल लिख लेना डी एक्स दा जिहड़ा कोफिशिएंट आ दो पार्ट्स दे विच मल्टीप्लाई कर लेना एक वाई अलग कट लेना नाल जिहड़ा उहदा मैंबर बचदा उहनूं एफ बन गया उच कल्ला एक्स भी हो सकदा कल्ला वाई भी हो सकदा दोवें भी हो सकदे एफ वन वाई टू दा वन ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜੋ ਮੈਟਰ ਆ ਉਹਨੂੰ ਐਫ ਟੂ ਦਾ ਨਾਮ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਇਹ 'ਚ ਇਕੱਲਾ ਐਕਸ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਕੱਲਾ ਵਾਈ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਦੋਵੇਂ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਸਮਝ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਇੱਥੇ ਐਮ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲਿਖਣਾ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਐਮ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲਿਖ ਲੈਣਾ ਵਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਬਾਕੀ ਮੈਟਰ ਐਕਸ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲਿਖ ਲੈਣਾ ਸੋਰੀ ਕੈਪੀਟਲ ਐਨ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਰਾਈਟ ਕਰਨਾ ਐਕਸ
फिर रूल टू के आई एस कि पता लगता वन ओवर नहीं रूल टू लगता कदों आ जो इस तरीके की स्टेटमेंट लिख सकते आप जे आप स्टेटमेंट इस तरीके एक्सप्रैस कर सकते हैं तो रूल टू लगेगा अदरवाइज फिर आप तीजे रूल को जाऊँगे जे इस तरीके लिखा जा सकता फिर रूल टू लगेगा रूल टू के आई एस की है वन ओवर एम एक्स माइनस एन वाई माइनस माइनस ओवर ठीक है जी ये जो भी मैटर बचेगा उन्होंने मेन डिफरेंशियल इक्वेशन मल्टीप्लाई कर दो एग्जैक्ट बन जाएगी ठीक है बाई चांस रूल टू का डिनोमिनेटर जीरो आ गया दोबारा फिर केस फेल हो जाएगा रूल टू फेल हो जाएगा फिर आप चलेंगे रूल थ्री वन जे रूल वन भी फेल हो गया टू भी फेल हो गया फिर आप रूल थ्री ट्राई करा मैं इतने शब्द ट्राई लिखा ठीक है हो सकता रूल थ्री भी ना लगे आप चौथे को जाना सो रूल थ्री के है ਤੁਹਾਡੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਹੈ ਐਮ ਡੀ ਐਕਸ ਪਲੱਸ ਐਨ ਡੀ ਵਾਈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਫੈਕਟਰ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਆ ਆਈ ਐਸ ਈ ਹੈ ਆਈ ਐਸ ਸੋਰੀ ਅੱਗੇ ਹੈਗਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਪਤਾ ਕਰਨੀ ਆ ਜੇ ਐਮ ਦਾ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਵਾਈ ਮਾਈਨਸ ਐਮ ਦਾ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਐਕਸ ਓਵਰ ਕੈਪੀਟਲ ਐਨ ਰੱਖ ਲਿਆ ਐਮ ਦਾ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਵਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਈਨਸ ਐਨ ਦਾ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਐਕਸ ਦੇ ਨਾਲ ਓਵਰ ਕੈਪੀਟਲ ਐਨ ਜਿਹੜਾ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੀ ਵਾਈ ਆ ਉਹ ਫੇਮਸ ਜੇ ਇੱਦਾਂ ਰਾਈਟ ਆਊਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਐਕਸ ਦੀਆਂ ਟਰਮ ਬਚ ਗਈਆਂ कुछ मर्जी मैटर है स्क्वेयर है क्यूब है डिनोमिनेटर कुछ मर्जी है सिर्फ एक्स के टर्म बचिया तो रूल थ्री लग सकता है ठीक है रूल थ्री लग सकता हूँ मैं तुम ये जवाब दो कि किसी सवाल के जो डिनोमिनेटर जीरो हो गया एनीवन बिल्कुल बेवाक हो जल्दी करो टाइम नहीं है इन्ना लेजी ना बनो मेरे को पिकअप हो जाएगी थोड़े फोल्डिंग कर आप पसंद कर रहे जिन्हें पिकअप ज्यादा होगी एकदम दौड़ फोल्ड हाँ जी ਉਹ ਕਮਰਿਓ ਢੋਲਣੋ ਫਿਰ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇੰਟੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਫੈਕਟਰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਜਦ ਦੋਨੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਹੀ ਜੀਰੋ ਹੋਊਗਾ ਦੋਨੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਐਗਜੈਕਟਲੀ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਇੰਟੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਫੈਕਟਰ ਲੱਗੇ ਹੋਣਾ ਮਨੀ ਰਾਮ ਨੂੰ ਚਾਬੀ ਦੇ ਕੇ ਰੱਖੋ ਚੰਗੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਡਿਸੀਜਨ ਲੈਣ ਵੇਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਿੰਤਾ 'ਚ ਨਾ ਪੈਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਐਮ ਦਾ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਵਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਈਨਸ ਐਮ ਦਾ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਐਕਸ ਦੇ ਨਾਲ ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ 'ਚ ਕੈਪੀਟਲ ਲੈਣਾ ਜੇ ਓਨਲੀ एक्स दिन टर्म ने तो रूल थ्री लग सकता है रूल थ्री आई एफ की होगा आही जो मैटर बचे जो इतने टर्म्स बचिया ने एक्स दियाँ उन्होंने इंटैग्रल कर दो विद रिस्पैक्ट टू एक्स ई की पावर छो इत तो आई एफ पता लग ये तो बाद का प्रोसैस तीजी चौथी पंजवीं बार कह रहे हैं जोड़ा आई एफ बचूगा उन्होंने पुरानी डिफरेंशियल इक्वेशन मल्टीप्लाई करो नव एम लगो नव एन लगो नवे एम का पार्शियल डेरिवेटिव वाई नाल करो नवे एन का पार्शियल डेरिवेटिव एक्स नाल करो जे दोनों बराबर आ गए तो एग्जैक्ट सोल्यूशन किमें पता करना पूरे के पूरे नवे एम का इंटैग्रल कर दो विद रिस्पैक्ट टू एक्स प्लस नवे एन के सिर्फ उस मार्क्स लो जिन्हों के एक्स इनवॉल्व नहीं है उस चीज़ का वाई नाल इंटैग्रल कर दो ये सोल्यूशन तुम रूल पूरे टिप्स से कर दो पर जो तुम डिसीजन गलत लोगे जो मैं जिम्मे जे रूल वन भी फेल हो गया टू भी फेल हो गया थ्री भी फेल हो गया फिर आप चौथा रूल ट्राई करा देखते हैं किमें आता फोर्थ रूल देखो थर्ड और फोर्थ रूल लिए कोई स्टेटमेंट का रौला नहीं भी किस तरह की होनी चाहिए आप एक्सप्रैस कर सकते हैं कि नहीं कर सकते बिल्कुल देखने की लड़ नहीं वो सिर्फ रूल टू देखना वाई इंटू डी एक्स इंटू सब मैटर एक्स इंटू डी वाई इंटू सब मैटर वो सिर्फ दूसरे रूल से कन्फ्यूज नहीं होना बिल्कुल बार बार मेरे लैक्चर को तुम सुनो यूट्यूब पर पॉज कर करके नोट्स बना लो रोड ठीक है एक पेज के पूरे चैप्टर के रोड नोट्स आ जाएंगे उस तो बाद रूल फोर की कहता कि एम ना हम उल्टा तो आपने पहला एम एम के वाई वाले पार्शियल डेरिवेटिव दूजा माइनस कराया इतने एम के एक्स वाले पार्शियल डेरिवेटिव माइनस करेंगे एम का वाई वाला डेरिवेटिव उत्थे डिनोमीनेटर एम लिखे एन लिखा से इतने डिनोमीनेटर एम उत्थे वाई एक्स का फंक्शन देखा से इतने ये चीज़ सॉल्व करने के बाद सिर्फ सिर्फ वाई का फंक्शन होना चाहिए उत्थे जो मैटर बचा से विद रिस्पैक्ट टू एक्स इंटैगरल करके यदि पावर रखा इतने जो मैटर बचा यदा विद रिस्पैक्ट टू वाई इंटैगरल करके यदि पावर लिखा इतों आई एफ पता लग जाएगा ठीक है जी जे बाई चांस यदा न्यूमरेटर जीरो आ गया जे बाई चांस यदा न्यूमरेटर जीरो आ गया हरविंदर फिर तो एग्जैक्टिव फिर आइए पता कर ठीक है जे बाई चांस इतने सिर्फ वाई की अंडर ना बची एक्स भी ना आ गया तो रूल फोर फेल यही कंडीशन रूल थ्री है जो उत्तर एक्स के अंडर नहीं हुई एक्स के वाई भी आ गया तो रूल थ्री फेल हूँ रूल फेल फोर जे बाई चांस फेल हो गया तो रूल अच्छ फाइव तीन चाहिए
सिंपल इंटरेस्टिंग जी गल है रूल 5 ये है जी थोड़ी एम डी एक्स प्लस एन डी वाई इक्वेशन नो आप इस तरीके लिखना एक्स की पावर च ए वाई की पावर च बी बाहर कॉमन ये जो ए बी को कॉन्सटेंट होगा पावर एक दो माइनस कुछ भी हो सकती है मान लो वाई है भी नहीं तो वाई की पावर जीरो लिख लो तो बी की आ जाएगा जीरो जीरो नहीं जीरो इतने इदा की कंडीशन होनी चाहिए एम इंटू वाई इंटू डी एक्स मतलब वाई इंटू डी एक्स के नाल कोई मैटर है एम ये कॉन्सटेंट होगा होर वेरीएबल लिखना चाहिए यानी वाई के नाल डी एक्स बस बाकी का मैटर कॉमन लिया जाएगा इतने एक्स के नाल डी वाई जो आ चीज़ है मैं एम बोलेंगे जो आ कॉन्सटेंट आने एम बोला मान लो आ है ही नहीं तो इतने लिख लो जीरो इंटू एक्स इंटू डी वाई ठीक है यही कम दोबारा हूँ एक्स और वाई कॉमन ले जाएंगे कुछ ना कुछ उन्होंने पावर होर होनगियाँ उन्होंने नवा नाम देवे ए डैश और बी डैश का जो नहीं है तो एक्स की पावर जीरो वाई की पावर जीरो इतने वाई इंटू डी एक्स के नाल कोई कॉन्सटेंट आ वो एम डैश है इतने एक्स इंटू डी वाई के नाल कॉन्सटेंट आ वो एम डैश है अठ मैंबर ने ए बी एम एन इधरों ए डैश बी डैश एम डैश एन डैश चार इधरों अच्छा भी वैल्यू लिस्ट कर पहली लिस्ट उस तो बाद हूँ आपने दो इक्वेशन सॉल्व कर दी साइमल्टेनियस इक्वेशन ने टेंथ क्लास के लगे ए प्लस एच प्लस वन ओवर एन बी प्लस के प्लस वन ओवर एन ये ए बी एम एन अपने को आप स्टेटमेंट जो वॉच कर लिया हाँ एच अ के कोई डमी वेरीएबल नहीं इन्हें इक्वेशन बन एच के उम्मीद है ए डैश प्लस एच प्लस वन ओवर एम डैश इक्वल टू बी डैश प्लस के प्लस वन ओवर एन डैश इन अलग सॉल्व करो इन्हों अलग सॉल्व करो दोनों इक्वेशन सॉल्व करने के बाद एच अ के वैल्यू जरूर पड़ेगी क्योंकि ए बी एम एन ए डैश बी डैश एम डैश एन डैश तो आप भरी चुके एच अ के वैल्यू लिख लिया होगी तो अपना इंटीग्रेशन फैक्टर की होगा एक्स की पावर एच वाई की पावर के इंटीग्रेशन फैक्टर होने का सारा कुछ तुम्हें पता तो चल हो सकता इनू न पुरानी डिफरेंशियल इक्वेशन मल्टीप्लाई करो नवी इक्वेशन होगी नवा एम होगा नवा एन होगा नवे एम का पार्शियल डेरिवेटिव वाई नाल नवे एम का पार्शियल डेरिवेटिव एक्स नाल जे दोनों बराबर आ गए एक्जैक्ट है फिर एक्जैक्ट आने का सोल्यूशन किमें लिखना नवे एम का पूरे के पूरे का विद रिस्पैक्ट टू एक्स इंटैगरल प्लस नवे एन के सिर्फ वो सोमन जिन्हें च एक्स नहीं है फॉर एग्जाम्पल ये तो हम एग्जाम्पल थोड़े कर एम का पार्शियल डेरिवेटिव वाई नाल करया एम का पार्शियल डेरिवेटिव एक्स नाल करया दोनों बराबर नहीं है आप रूल वन लाने बारे सोच रहे हैं पहली गल तो रूल वन लग ही नहीं सकता यह होमोजीनियस नहीं है रूल वन लग नहीं सकता मैं सोचता कि चल यार मैं रूल टू अपलाई करके दे दूँ रूल टू नहीं अपलाई कर सकता मैं क्योंकि क्योंकि इस इक्वेशन के वाई डी एक्स होना चाहिए इतने तो वाई स्क्वायर आ गया मेरा रूल टू भी नहीं लगता मैं पहुँचता रूल नंबर थ्री रूल थ्री के जाके मैं आह चीज़ करना हूँ एम का पार्शियल डेरिवेटिव वाई नाल माइनस एम का पार्शियल डेरिवेटिव एक्स नाल ओवर कैपिटल मैं ये चीज़ रख के देखी इतने एक्स स्क्वायर वाई आ गया इतने तो कल एक्स की टर्म चाहिए सी वाई नहीं सी चाहिए तो रूल थ्री भी नहीं लगता मेरा ठीक है फिर मैं सोचता रूल फोर लगा के देखी एक बचता एक्स कैंसल हो गया हाँ सॉरी मैं वो पढ़ लिया एक ही बचता माइनस फोर एक्स बचता कल एक्स की टर्म बच गई यस रूल थ्री लग सकता है जी रूल थ्री लाने के लिए जो आ मैटर बचा ई की पावर च रख के इंटैगरल कर देंगे की बच गया एक्स की पावर माइनस वन वगैरह बच गया एक्स की पावर माइनस फोर बन गई इंटीग्रेशन फैक्टर हूँ इनको मल्टीप्लाई करो जो मर्जी कम कर सकते हो मैं उन्होंने भी कोई एग्जाम्पल करवा देना हाँ जी ये की है डी एक्स के नाल एम है डी वाई के नाल एन है तुम एम एम का वाई नाल पार्शियल डायरेक्ट किया एन का एक्स नाल पार्शियल डायरेक्ट किया इदा लगा के देखा तुम पहला रूल थ्री लगा के देखना रूल थ्री लगता कि नहीं लगता वो लगा के देखना फिर इन्हें फोर्थ रूल ट्राई कर वाई की टर्म बच गई टू ओवर वाई तेन भी पावर च रख के वाई नाल इंटैगरल कर देना जी वाई नाल इंटैगरल करो जो चीज़ बच गई ये आई एफ इंटीग्रेशन फैक्टर मल्टीप्लाई करो पुरानी इक्वेशन के नाल पूरे एम का एक्स नाल इंटैगरल करता ये सिर्फ वो समांड लैने जिन्हें एक्स नहीं है ये भी एक्स है ये भी एक्स है तो आप वाई नाल इंटैगरल नहीं बस आ सोल्यूशन अकॉर्डिंग टू मी पूरा टॉपिक हो गया एग्जैक्ट की होंगी या किमें बनती है आई एफ की हों सैकेंडली एग्जैक्ट बनाने के लिए पांच रूल हूँ अज तो कल तो परसों दो दिन छुट्टी होगी पूरा चैप्टर चंगे तरीके कर लो जो सम लाजमी होगा कुछ
लाजमी है। Yeah.